बाप रे भाई भाई जल्दी आओ, यहाँ मैंने पीले रंग की सांप देखी है। चुटकी वहाँ से जल्दी हट जा, नहीं तो वो सांप तुझे काट सकती है। भाई भाई देखो ना वो कितना सुंदर है। अरे चल हट चुहिया कहीं की, वो पीले रंग की सांप नहीं, पीले रंग की सांपों वाली मछली है वो। वाह पीले रंग की मछली। अरे रुक जा बिल्ली, तू कहाँ जा रही है? भाई मैं तो पीले रंग की मछली को पकड़ने जा रही हूँ। रुक जा चुहिया, वैसे वो मछली भाग जाएंगी। भाई मुझे भी पीले रंग की मछली को पकड़ना है। रोना बंद करो, मैं इनको पकड़ने के लिए कोई जुगाड़ लगाता हूँ। चल छुटकी, हम मकड़ी वाला जाल बनाते हैं। अरे मछली के जाल में, अरे मकड़ी के जाल में मछली कैसे फंसेंगी? अच्छा रुको भाई, मैं भी आती हूँ। अरे यार मेरा जुगाड़ कहाँ न कहाँ छुटकी छुपा दिया है, इसलिए मुझे दांतों से फाड़ना पड़ रहा है इस बांस के खो। दोस्तों मैं मछलियों के लिए अब स्पेशल जाल बनाने वाला हूँ, फिर देखना इसमें पीली वाली मछली कैसे फंसती है। अरे बिल्ली कहाँ लेके भाग रही है? अरे भाई रुको ना, मैं इसे पानी में लगाने जा रही हूँ। आराम से जाना बिल्ली, वहाँ पे एक मगरमच्छ भी रहता है।